हेलो एवरीवन। आज का टॉपिक है कफ रिफ्लेक्स। और जब भी कफ रिफ्लेक्स की बात होगी तो जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है वेगस। जैसा कि आप जानते हैं वेगस हमारा 10th क्रेनियल नर्व है और सारे क्रेनियल नर्व्स में सबसे लॉन्गेस्ट और सबसे मैक्सिमम सप्लाई करने वाला क्रेनियल नर्व है। तो सबसे पहले हम लोग कफ रिफ्लेक्स के आर्क मतलब पाथवे के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद वेगस का क्या इम्पोर्टेंट है वो जानेंगे। तो आप जैसा पिछले वीडियोस में मैंने बताया है कि किसी भी रिफ्लेक्स के लिए एक सेंसरी, मोटर और इंटरन्यूरॉन पाथवे होना चाहिए। तो कफ रिफ्लेक्स में भी जो सेंसरी रिसेप्टर्स होते हैं वो हमारे एयरवे जैसे हमारे लैरिंग्स, फेरिंग्स, ब्रोंकस और ट्रैकिया सब में इनके रिसेप्टर्स होते हैं। वो एज ए सेंसरी रिसेप्टर काम करते हैं और वो स्टिमुलेट कैसे होते हैं, या तो केमिकल स्टिमुलाई या फिर मैकेनिकल सेंसरी। केमिकल स्टिमुलाई समझिए कि कोई पेशेंट रिगर्ज किया तो उसमें देखते हैं कि या खाते समय हम लोग जैसे सड़क जाते हैं तो सडनली अगर कोई चीज़ गया हमारे जो खाने की चीज़ अगर गलती से भी लैरिंग्स को टच की या इसमें गया तो वो स्टिमुलेट हो जाएगा। दूसरा मैकेनिकल सेंसरी, सडनली कोई चीज़ टच होता है, जैसे इवन हमारा ईयर में भी अगर कोई चीज़ आप देखें टच होता है तो हमें खांसी हो जाती है। तो इस सब जगह जहाँ जहाँ सेंसरी सप्लाई है वेगस का, वो जैसे ही स्टिमुलेट होता है तो वो हमारे ब्रेन में जहाँ इंटरन्यूरॉन्स हैं उसमें मेडुलरी एरिया में, मेडुलरी सेंटर और वेगस का अपना न्यूक्लियस है, वेगल न्यूक्लियस, दोनों को स्टिमुलेट करता है और इसी के थ्रू प्रोसेस करके मोटर कंपोनेंट को एक्टिवेट करता है। और ये मोटर कंपोनेंट जो है 9th क्रेनियल नर्व जो ग्लोसोफेरिंजियल नर्व है, तो आप देख ही रहे हैं नाम है ग्लोसोफेरिंजियल, मतलब ग्लॉटिक और फेरिंजियल एरिया का सेंसेशन को फील करके ग्लोसोफेरिंजियल मतलब इस एरिया के मसल्स को भी सप्लाई करता है, तो वो इन्वॉल्व है। और 10th क्रेनियल नर्व जो आपको मैंने बताया वेगस है, तो उसके सेवरल ब्रांचेज हैं। जैसे हमारा ग्लॉटिस जो है उसमें सुपीरियर लेरिंजियल नर्व का सप्लाई होता है, जिसके दो पार्ट होते हैं, इंटरनल लेरिंजियल एंड रेकरेंट लेरिंजियल। तो इंटरनल सेंसरी में भाग लेता है और रेकरेंट लेरिंजियल मोटर मसल्स को सप्लाई करता है। डायफ्राम हमारा फ्रेनिक नर्व है और एब्डोमिनल मसल्स हमारे इंटरकॉस्टल मसल्स, इंटरकॉस्टल नर्व्स हैं, उनके थ्रू सप्लाई होते हैं। तो जैसे ही कोई भी चीज़ स्टिमुलेट होता है इस तरह से पाथवे जाता है। इसमें ग्लॉटिस, डायफ्राम और एब्डोमिनल मसल का काम कैसे होता है ये जानना है कि जब हम खांसने की कोशिश करते हैं उसके लिए पहले एक डीप इंस्पिरेशन होता है। ग्लॉटिस ओपन, डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करता है। जैसे ही डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करेगा एक नेगेटिव प्रेशर बनेगा और उस नेगेटिव प्रेशर में ग्लॉटिस ओपन होके एयर एंटर कराएगा लंग में। जैसे ही लंग कम्प्लीटली प्रेशर इक्वल हो जाएगा आउटसाइड और लंग का हमारा ग्लॉटिस क्लोज हो जाएगा और उसके बाद एब्डोमिनल मसल प्रेशर एक्सर्ट करेगा और सडनली ग्लॉटिस ओपन होता है। एक जो सडन चेंज इन प्रेशर होता है जिसके कारण एक बहुत हाई फ्लो में एयर निकलता है बाहर, दैट लीड्स टू कफिंग। चूँकि वो स्ट्रीम लाइन फ्लो ना होके टर्बुलेंट फ्लो होता है, इसलिए हमें उस तरह से आवाज़ सुनाई होती है खांसी की। ये एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। प्रोटेक्टिव क्यों है? प्रोटेक्टिव इसलिए है कि ये हमें
किसी भी फॉरेन बॉडी को एयरवे में जाने नहीं देगा, इसलिए ये प्रोटेक्टिव है। और मेन इम्पोर्टेंस इसका क्या है कि जब तक हमारे कफ रिफ्लेक्स इंटैक्ट हैं, रिस्क ऑफ एस्पिरेशन कम रहता है। बढ़ता कब है? जब यही प्रोटेक्टिव एक्शन, जैसे किसी को जीसीएस पुअर हो जाता है, तब क्या होता है, ये प्रोटेक्शन हैम्पर हो जाता है। जो पुअर जीसीएस होगा, ये प्रोटेक्शन हैम्पर हो जाता है। दूसरा जो है कि आपका कफिंग कभी कभी मॉर्बिड पेशेंट्स, जैसे जो हाइपरटेंसिव हैं, उनके लिए खतरा होता है कभी कभी, क्योंकि अगर उनका प्रेशर कंट्रोल, ब्लड प्रेशर सही से कंट्रोल नहीं है और उन्होंने अगर कफिंग किया ड्यू टू एनी रीजन, मान लीजिए कभी कोई फूड पार्टिकल ही लैरिंग्स को टच कर गया, तो उनमें सेरिब्रोवास्कुलर एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और ऐसे केस में दैट लीड्स टू फैटल सिचुएशन। इसीलिए कफ रिफ्लेक्स के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। आईसीयू में इसका इम्पोर्टेंस ये है कि हमें जैसे किसी क्रिटिकल पेशेंट्स का सक्शन करते हैं, तो हमें ध्यान रखना है कि आप एयरवे पे जब सक्शन कर रहे हैं तो किसी भी एरिया को छुएंगे तो चांसेस हैं कि कफिंग हो सकती है। तो हमें उन्हें एडिक्वेट सेडेटिव्स या एनाल्जेसिक्स देना चाहिए, ताकि उनका ब्लड प्रेशर सूट ना करे, ताकि ऐसे में देयर इज रिस्क ऑफ इंट्राक्रेनियल हेमरेज। तो इस चीज़ों को समझते हुए हमें कोई भी क्रिटिकल प्रोसीजर करना चाहिए। तो ओके, काइंडली गो थ्रू दिस वीडियो and also the description, that will enrich your knowledge. Okay, thank you.